हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल Thetechtv। और आज की वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग Vivo Y51 की। इस फोन में आपको सिर्फ एक ही वेरिएंट मिलता है, 8GB रैम 128GB स्टोरेज, जिसका प्राइस है 17,990 रुपीज। इस फोन में आपको दो कलर वेरिएंट्स मिलते हैं, क्रिस्टल, सिम्फनी और टाइटेनियम सफायर। और कुछ ऐसा बॉक्स है हमारे Vivo Y51 का। ऊपर की ओर आपको स्टोरेज वेरिएंट पड़ा हुआ मिल जाता है, यहाँ पे आपको Y51 की ब्रांडिंग मिल जाती है। बॉक्स के पीछे की बात करें तो यहाँ पे आपको कुछ स्पेसिफिकेशन की डिटेल्स मिल जाती है। यहाँ पे लिखा हुआ है मेड इन इंडिया। कलर वेरिएंट्स की बात करते हैं तो जो मेरे पास कलर वेरिएंट है वो है टाइटेनियम सफायर। सार वैल्यूज की बात करें तो हेड की है 1.02 और बॉडी की है 0.30। फोन का एमआरपी प्राइस जो हमें बॉक्स पे पढ़ के मिलता है वो है 21,990 रुपीज। बट जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये फोन आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन मार्केट में मिल जाएगा सिर्फ 17,990 में। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आए तो प्लीज वीडियो को डिसलाइक भी जरूर कर दीजिएगा। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिए। बॉक्स को खोलते ही हमें सबसे पहले एक ये छोटा सा बॉक्स मिल जाता है, यहाँ पे आपको Vivo लिखा हुआ मिल जाता है। और इसके अंदर की बात करें तो यहाँ पे हमें कुछ यूजर मैनुअल्स, एक सिम कार्ड इजेक्टेड टूल और ये एक ट्रांसपेरेंट TPU केस मिल जाता है। और जो कवर की क्वालिटी है वो ठीक ठाक सी है, अभी मैं आपको इसको फोन पे लगा के भी दिखा दूंगा। और यहाँ पे रखा हुआ है हमारा Vivo Y51। अभी के लिए हम लोग इसको यहाँ पे रखते हैं। बॉक्स कंटेंट्स की बात करते हैं तो यहाँ पे हमें मिल जाता है कि ये व्हाइट कलर में ट्रैवल अडेप्टर। और रेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ है 5 वोल्ट्स 2 एम्पियर और 9 वोल्ट्स 2 एम्पियर, यानी कि ये एक 18 वॉट का फास्ट चार्जर है। उसी के साथ हमें मिल जाती है कि ये चार्जिंग केबल और ये है एक टाइप सी चार्जिंग केबल। उसी के साथ बॉक्स में हमें मिल जाते हैं ये Vivo की तरफ से आने वाले ईयरफोन्स, और जो इनका ऑडियो आउटपुट होता है वो भी काफी अच्छा होता है। तो ये सारी चीजें हैं जो हमें बॉक्स में मिल जाती हैं। अब चलिए इन सभी चीजों को करते हैं साइड और आ जाते हैं अपने स्मार्टफोन पे। और कुछ ऐसा लगता है हमारा फोन पीछे से। यहाँ पे आपको Vivo की ब्रांडिंग मिल जाती है। उसी के साथ यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरा स्लॉट्स मिल जाते हैं और एक LED फ्लैश है। और जो फोन का लुक है वो काफी प्रीमियम है। वैसे तो इस फोन का जो बैक है वो प्लास्टिक का है, बट अगर आप इसको दूर से देखेंगे तो ऐसा लगता है मैट फिनिश में ग्लास बैक है। फोन की इन हैंड फील भी काफी अच्छी है, काफी अच्छी तरीके से हाथ में फिट हो जाता है। और अगर वेट की बात करें तो फोन का वेट है 188 ग्राम्स। फोन के फिजिकल ओवरव्यू की बात करते हैं तो नीचे की ओर आपको 3.5mm हेडफोन जैक मिल जाता है। यहाँ पे माइक्रोफोन है, यहाँ पे टाइप सी पोर्ट है फॉर चार्जिंग एंड डेटा ट्रांसफर, और उसी के बगल में आपको स्पीकर ग्रिल मिल जाती है। फोन के राइट हैंड साइड पे हमें पावर ऑन ऑफ करने के लिए एक बटन मिल जाता है, और उसी बटन में हमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलता है, यानी कि ये है एक साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर। और उसी के ऊपर हमें दो वॉल्यूम को कंट्रोल करने के लिए बटन मिल जाते हैं। फोन के टॉप की बात करते हैं तो यहाँ पे हमें एक सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन माइक्रोफोन मिल जाता है, और उसी के बगल में हमें मिलती है सिम ट्रे। और जो फोन का लेफ्ट साइड है वो एकदम प्लेन है, और ये है वो कवर जो हमें बॉक्स के साथ मिलता है। तो चलिए एक बार इसको भी लगा के देख लेते हैं कि फिटिंग कैसी है। और कुछ ऐसा लगता है हमारा फोन कवर को लगाने के बाद फोन थोड़ा सा हैवी फील हो रहा है। सिम ट्रे की बात करें तो यहाँ पे हमें मिल जाती है 3 स्लॉट्स वाली ये ट्रे, यानी कि एक टाइम पे आप इस फोन पे 2 सिम कार्ड्स लगा सकते हैं और एक मेमोरी कार्ड, जो कि काफी अच्छी चीज है। फोन के फ्रंट की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको मिलती है 6.58 इंचेस की एक फुल HD+ डिस्प्ले। Vivo Y51 में हमें मिल जाता है फन टच OS 11। प्रोसेसर की बात करते हैं तो यहाँ पे हमें मिलता है स्नैपड्रैगन 665, और इस फोन में हमें एड्रीनो का 610 GPU भी मिलता है। तो चलिए एक बार इसकी सेटिंग्स में भी चल लेते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं रैम 8GB, फोन स्टोरेज है 128GB, फन टच OS वर्जन 11 ग्लोबल, और एंड्रॉइड वर्जन हमें मिल जाता है 11। और इस फोन में हमें लेटेस्ट दिसंबर की सिक्योरिटी पैच भी मिल जाती है, जो कि काफी अच्छी चीज है। फोन के सेंसर्स की बात करते हैं तो Vivo Y51 में आपको हर प्रकार के पॉसिबल सेंसर्स मिल जाते हैं, जैसे कि जायरोस्कोप, एक्सेलेरोमीटर, प्रॉक्सिमिटी, एम्बिएंट लाइट सेंसर, ई कंपास, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर, फेस अनलॉक और फ्रंट स्क्रीन फ्लैश। कुछ एडिशनल फीचर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको वाईफाई कॉलिंग का ऑप्शन मिल जाता है, डुअल 4G वोल्टी का सपोर्ट है, ब्लूटूथ 5.0 है, LPDDR4X रैम है, अल्ट्रा गेमिंग मोड है, AI एडिटर है, और इस फोन में आपको कैमरा टू API का भी सपोर्ट मिल जाता है, यानी कि आप इस फोन पे आउट ऑफ द बॉक्स गूगल कैमरा इंस्टॉल कर पाएंगे। अगर फोन की परफॉर्मेंस की बात करें तो डे टू डे यूसेज में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप इस फोन पे हैवी से हैवी एप्लीकेशन आराम से चला सकते हैं। बात करते हैं अगर गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो आप इस फोन में लो टू मीडियम सेटिंग्स पे सारे गेम्स खेल सकते हैं। लेकिन अगर आप इस फोन पे कंटिन्यूअस 1 से 2 घंटे गेम्स खेलेंगे तो आपको थोड़े बहुत लैग्स और हीटिंग इश्यूज देखने को मिल जाएंगे। फोन के कैमरास की बात करते हैं तो पीछे की ओर आपको ट्रिपल कैमरा स्लॉट्स मिल जाते हैं। जो प्राइमरी सेंसर है वो है 48 मेगापिक्सल का विद f1.8 अपर्चर, जो दूसरा है वो एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है विद f2.2 अपर्चर, जो तीसरा है वो एक 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है विद f2.4 अपर्चर। और अगर फ्रंट की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको एक ड्यू ड्रॉप नॉच मिल जाती है, उसी के ऊपर
सेल्फी कैमरा है और ये है एक 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा विद f2.0 अपर्चर। और अगर बात करें बैटरी की तो यहाँ पे हमें मिल जाती है 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी और इन द बॉक्स हमें 18 वॉट का फास्ट चार्जर मिल जाता है जो कि इस फोन को 0 to 100 कर देगा सिर्फ 1 hour and 20 minutes में। बैटरी बैकअप की बात करते हैं तो आप इस फोन को आराम से 1.5 दिन चला सकते हैं और इंटेंस यूसेज पे भी ये फोन एक दिन पूरा आराम से चल जाएगा। फोन की प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशंस की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको काफी सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी जैसे कि फेसबुक, डेली हंट, फ्लिपकार्ट, फोन पे, अमेजॉन और भी आपको यहाँ पे काफी सारे गेम्स और एप्स देखने को मिल जाते हैं और अगर आप चाहें तो आप इन्हें यहाँ से जाके आसानी से अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। फोन की कैमरा एप्लीकेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे भी आपको काफी सारे फीचर्स मिल जाते हैं जैसे कि सबसे पहले हमें मिल जाता है ये नाइट मोड, उसके बगल में है पोर्ट्रेट, फोटो, वीडियो, AI 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा मोड, पैनो मोड, लाइव फोटो, स्लो मोड, टाइम लैप्स, प्रो मोड और डॉक मोड। फोन के वीडियो रेजोल्यूशन की बात करते हैं तो आप इस फोन पे 4K वीडियोस को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, साथ में 1080p और 720p तो कर ही सकते हैं, तो ये चीज मुझे काफी पसंद आई। और इस फोन के कैमरा से खींची हुई कुछ सैंपल्स मैं वीडियो के लास्ट में लगा दूंगा ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि इस फोन की कैमरा क्वालिटी कैसी है। ये थी एक अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो इसी Vivo Y51 की और फोन देखने में काफी प्रीमियम लगता है। इन हैंड फील भी मुझे फोन की काफी पसंद आई। फोन की डिस्प्ले की बात करते हैं तो डिस्प्ले काफी अच्छी है, आपको इसमें एक फुल HD+ डिस्प्ले मिलती है और ब्राइटनेस भी काफी अच्छी है। यहाँ पे अगर मैं इसको फुल ब्राइटनेस पे करता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं ये फोन कितना ब्राइट हो जाता है और डायरेक्ट सनलाइट में भी ये डिस्प्ले इजिली विजिबल है। स्पीकर्स की बात करते हैं तो उनकी क्वालिटी डिसेंट सी है। कैमरा क्वालिटी की बात करते हैं तो कैमरा क्वालिटी भी काफी अच्छी है। फ्रंट कैमरा और इंप्रूव हो सकता था लेकिन जो रेयर कैमरास की क्वालिटी है वो काफी अच्छी है। बस मुझे इस फोन का प्रोसेसर उतना पसंद नहीं आया है, अगर इसमें हमें कोई और अच्छा प्रोसेसर मिलता तो और भी अच्छा होता क्योंकि इस रेंज में काफी सारे फोन्स आते हैं जिसमें आपको काफी अच्छा प्रोसेसर मिलता है। बाकी अगर आपका यूसेज ज्यादा नहीं है और आप नॉर्मल एप्लीकेशंस को रन करते हैं, गेम्स वगैरह ज्यादा नहीं खेलते हैं तो आप इस फोन को जरूर कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन जिसका यूसेज ज्यादा है और जिसको गेम्स में इंटरेस्ट है उन्हें मैं ये फोन सजेस्ट नहीं करूंगा। और आप लोग भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको इसके फीचर्स कैसे लगे और आपको इसका डिजाइन कैसा लगा। और आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, वीडियो पसंद नहीं आई हो तो प्लीज वीडियो को डिसलाइक भी जरूर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिए और मैं आपसे मिलता हूं एक नए वीडियो में। अंटिल देन बी हैप्पी, बी सेफ।